क्या होगा अगर जंगल की एक चमक सब कुछ बदल दे, लेकिन वो चमक जहर बन जाए? क्या 3 प्यारे दोस्त इसे बचा पाएंगे या सब मिट्टी में मिल जाएगा? आखिर वो चमकदार पत्थर क्या राज छिपाए हुए हैं? और अगर वो पत्थर कोई जादू ना हो बल्कि किसी पुराने दोस्त का छिपा संदेश हो तो? सूरज की पहली किरण ने जंगल को जगाया, जैसे कोई विस्फोट। हरी पत्तियां चमक उठी, फूलों ने रंग बिखेरे, लाल, पीला, नीला, मानो आतिशबाजी। नदियां चांदी सी दौड़ी, झरने सफेद झाग उछाले। इस जादुई दुनिया में 3 प्यारे जानवर, नन्हा खरगोश बन्नी, सफेद फर, गुलाबी कान, नीली आंखें, लोमड़ी की बेटी लूसी, नारंगी पूंछ, हरी आंखें, गिलहरी का शावक चिंकी, फूले गाल, घनी पूंछ, सब क्यूट जैसे जीवंत खिलौने। एक चमकदार सुबह, जब ओस की बूंदें पत्तियों पर मोतियों सी चमक रही थीं, नन्हा खरगोश बन्नी जंगल की सबसे ऊंची पहाड़ी पर चढ़ गया। बन्नी का फर सफेद, बादल सा मुलायम था, कानों पर गुलाबी छींटें और आंखें नीली मणि सी चमकदार। वाह, क्या नजारा है! बन्नी ने उछलते हुए चिल्लाया। नीचे फैला जंगल एक हरा कालीन था, जिसमें दूधिया धुंध की लहरें तैर रही थीं। लेकिन अचानक उसकी नजर पड़ी एक चमकते हुए पत्थर पर। वो पत्थर इतना चमकीला था कि सूरज की किरणें उससे टकराकर इंद्रधनुष सी रंग बिखेर रही थीं। अरे वाह, ये क्या जादू है! बन्नी की आंखें फैल गईं। वो दौड़कर नीचे उतरा, पूंछ लहराते हुए, और उस चमकदार पत्थर को छू लिया। पत्थर ने अचानक चमक बढ़ा दी। जंगल भर में एक सुनहरी रोशनी फैल गई। पेड़ों की पत्तियां सोने सी चमकने लगीं, फूलों के पंखुड़ियां हीरों सी जगमगा उठीं। नदी का पानी क्रिस्टल सा पारदर्शी हो गया, जिसमें मछलियां रंगीन तितलियों सी तैरने लगीं। बन्नी खुशी से उछल पड़ा। ये तो जंगल का सबसे बड़ा खजाना है। अब सब कुछ चमकदार हो जाएगा। उसने सोचा। लेकिन ये चमक इतनी तेज थी कि जंगल के दूसरे जानवर डर गए। पास ही रहने वाली लोमड़ी की बेटी लूसी ने अपनी चमकीली नारंगी पूंछ लपेट ली। लूसी का फर लाल भूरा, चेहरे पर सफेद धब्बे जैसे मास्क और आंखें हरी पन्ना सी। वो एक झाड़ी के पीछे छिप गई। ओहो, ये क्या हो गया? मेरी पूंछ तो कांप रही है। लूसी ने फुसफुसाया। फिर आया गिलहरी का बच्चा चिंकी, जिसके गाल फूले हुए थे, पूंछ झाड़ू सी घनी और नाक गुलाबी सी नन्ही। चिंकी ने अपनी छोटी छोटी टांगों से तेजी से दौड़ लगाई, लेकिन चमक से उसकी आंखें चुभने लगीं। बन्नी, ये क्या कर दिया तूने? जंगल तो अंधेरा हो गया लगता है। चिंकी ने चीखा, जबकि रोशनी इतनी तेज थी कि छायाएं गायब हो गईं। बन्नी ने हंसते हुए कहा, अरे यारो, डरो मत। देखो कितना सुंदर हो गया सब। अब हमारा जंगल दुनिया का सबसे चमकदार बनेगा। कोई उदास नहीं रहेगा। लेकिन लूसी ने सिर हिलाया। चमकदार? ये तो डरावना है। पहले तो जंगल में छायाएं खेलती थीं, हवा की सरसराहट सुनाई देती थी। अब सब सफेद चमक में डूबा है। मेरी पूंछ का रंग ही दिख नहीं रहा। चिंकी ने जोड़ा। हाँ, और फल तो काले लग रहे हैं। भूख लगेगी तो क्या खाएंगे? ये चमक तो सब कुछ निगल गई। बन्नी को थोड़ा बुरा लगा, लेकिन वो जिद्दी था। तुम्हें समझ नहीं आ रहा। चमक ही तो खुशी है। देखो मैं कितना चमक रहा हूँ। उसने अपनी सफेद फर को सहलाया, जो अब हीरे सी चमक रहा था। तीनों दोस्त अब जंगल घूमने लगे। रास्ते में रंगीन तितलियां मिली, लेकिन उनकी पंखुड़ियां भी चमक से फीकी पड़ गईं। एक पुराना बरगद का पेड़, जो पहले छायाओं का राजा था, अब नंगा सा खड़ा था। देखो, ये पेड़ रो रहा है। लूसी ने कहा। वाकई, पेड़ की जड़ों से काले धब्बे निकल रहे थे। चमक ने मिट्टी को जलाना शुरू कर दिया था। जैसे जैसे दिन ढलने लगा, चमक और तेज हो गई। सूरज डूबते ही आकाश लाल नीला हो गया, लेकिन जंगल की रोशनी ने उसे भी दबा दिया। रात के तारे छिप गए। जानवर थककर एक गुफा में बैठे। बन्नी की आंखें अब भी चमक रही थीं, लेकिन उसके दोस्त उदास थे। लूसी ने आह भरी। बन्नी, याद है वो पुराने दिन जब हम तीनों नदी किनारे खेलते थे? छायाएं लंबी लंबी बनती, हवा ठंडी लगती। चमक अच्छी है, लेकिन बिना अंधेरे के चमक क्या? चिंकी ने सिर हिलाया। हाँ, और फूलों की खुशबू? अब तो सिर्फ चमक की गर्मी है। सब सूख रहा है।
बन्नी ने पहली बार सोचा। उसके कानों पर गुलाबी छींटें अब फीकी लग रही थीं। शायद तुम सही कह रही हो, चमक तो बाहर की है, लेकिन अंदर की रोशनी कहाँ? रात भर वो सोचता रहा। सपने में उसे एक बूढ़ा उल्लू दिखा, क्यूट सा, गोल आंखों वाला, लेकिन बिना चमक के। उल्लू ने कहा, बेटा, चमक बिना संतुलन के जहर है। प्रकाश और अंधेरा दोनों जरूरी हैं। प्रकाश दिखाता है रास्ता, अंधेरा आराम देता है। सुबह होते ही बन्नी ने फैसला किया, चलो पत्थर को वापस पहाड़ी पर रख दें। लेकिन चमक ने जंगल को बदल दिया था। पेड़ झुलस रहे थे, नदी सूख रही थी। लूसी और चिंकी ने बन्नी का साथ दिया। तीनों ने हाथ मिलाए। बन्नी की नरम टांगें, लूसी की चमकीली पूंछ, चिंकी की घनी पूंछ। वो पहाड़ी की ओर दौड़े। रास्ता कठिन था, चमक से पत्थर गर्म हो चुके थे, कांटे जल रहे थे, लेकिन दोस्ती की ताकत ने उन्हें उड़ान दी। लूसी ने बन्नी को कंधा दिया। जब वो थक गया, चिंकी ने ऊंचे पेड़ों से रास्ता दिखाया। आखिरकार पहाड़ी की चोटी पर पहुंचे। पत्थर अब लावा सा गर्म था। बन्नी ने गहरी सांस ली। माफ करना जंगल, मैंने सोचा चमक ही सब कुछ है, लेकिन असली सुंदरता संतुलन में है। उसने पत्थर को ऊपर उठाया। आह, जलन हुई, लेकिन वो नहीं रुका। लूसी और चिंकी ने धक्का दिया। पत्थर पहाड़ी के बीच में फिट हो गया। अचानक चमक कम हुई। जंगल सांस लेने लगा। लेकिन रुको! जैसे ही पत्थर फिट हुआ, एक धमाका हुआ। पत्थर टूट गया और अंदर से निकला एक पुराना चमकदार क्रिस्टल, जो बन्नी के दादाजी का था। बन्नी की आंखें फैल गईं। ये तो दादाजी का जादुई क्रिस्टल है। उन्होंने कहा था कि ये जंगल की असली चमक है, लेकिन सिर्फ तब जब अंदर का संतुलन हो। मैंने गलती से इसे तोड़ दिया था बचपन में, और ये पत्थर बन गया। ट्विस्ट ये था कि चमक का राज बन्नी का अपना अतीत था, उसकी पुरानी गलती जो दोस्ती ने सुधार दी। क्रिस्टल ने नरम रोशनी बिखेरी, जिसने जंगल को हरा भरा कर दिया, बिना जलाए। रोशनी धीरे धीरे सामान्य हो गई। पेड़ों पर हरी पत्तियां लौट आईं, फूलों ने अपनी खुशबू बिखेरी। नदी फिर चांदी सी बहने लगी। छायाएं लंबी लंबी नाचने लगीं। सूरज की किरणें अब कोमल थीं। रात के तारे चमकने को बेताब। बन्नी, लूसी और चिंकी ने एक दूसरे को गले लगाया। बन्नी की आंखें नम थीं। दोस्तों, चमक अच्छी है, लेकिन अंधेरा भी जरूरी। प्रकाश बिना छाया के अधूरा है, और असली खुशी तो संतुलन में है। दिन रात, हंसी उदासी, चमक शांति। दादाजी सही कहते थे, गलतियां भी सबक सिखाती हैं। जंगल ने ताली बजाई, पक्षियों ने गाना गाया, हवा ने सरसराहट भरी। तीनों दोस्त नदी किनारे बैठे, सूर्यास्त देखा। आकाश नारंगी गुलाबी था, छायाएं उनके चेहरों पर नाच रही थीं। बन्नी मुस्कुराया। अब जंगल हमेशा चमकदार रहेगा, लेकिन दिल से। और इस तरह जंगल का चमकदार रहस्य सबको सिखा गया। जीवन की सच्ची सुंदरता संतुलन में छिपी है। बिना अंधेरे के प्रकाश की कद्र नहीं, और बिना प्रकाश के अंधेरे का महत्व नहीं। पुरानी गलतियां नई शुरुआत बन सकती हैं। प्यारे जानवरों ने ये सीखा, और जंगल हमेशा के लिए खुशहाल हो गया।